जय जगन्नाथ सांग मैंने माय किचन बाय सुमित्रा चैनल को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। मुझे आपण इवनिंग स्नाक्स मुग जाई कचौड़ी रेसिपी आनी यही रेसिपीटी बहुत इजी और प्रांजल भाव में आपको बतई। तो मोर आशा आप ठीक से बुझे और आप खाइबे अन्य मानक खुआबे और मो वीडियो को लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करूँ और सब्सक्राइब बटन पाखे बेल आइकन को प्रेस करूँ जहाँद्वारा मोर सब वीडियो नोटिफिकेशन आपण पाखे पहुँची पार और वीडियो को आरंभ शेष पर्यटन देखूँ। तो मुझे गोटे कप मैदा नहीं या तेल 3 स्पून दे देती उषुम तेल टी लुण दे आम भल भाव घसी दे पानी अल्प अल्प दे आम टे चकुट देचे नरम है पर्यटन ताकू घोड़े रखिदे। मुग जाई मो हाफ कप नहीं मुझे 2 घंटा है भिजे देती आम पानी स्ट्रेनर करदे पानी तार बाहरी पड़े आम ग्राइंडिंग करदे सुखिला टी दरगड़िया कर खदड़िया कर ग्राइंडिंग करेंगे बेसी चिकन करेंगे। तो मुझे गोटे पैन बसई देती गैस उपर से 2 स्पून ऑयल दे देती जीरा गोटे स्पून दे देती पान मोहरी गोटे स्पून दे देती अदा खंडे को मुझे ग्रेट कर रखी दे देती और हिंगू मु हाफ स्पून दे देती देकी आम मसलाटी को भल भाव भाजवा भाजी सारापर आम कौन करना से मुझे देती आम बेसन मु 5 स्पून नहीं आम कौन करवा टी लो मीडियम आम भाजवा जमीक यार बास्ना बहुत बढ़िया आसो। तो आम बेसन भाजी सारा आम से हाफ चामच हल्दी गुंड देदेली आदेली मुझे धनिया पाउडर हाफ चामच दे देती दे देती गरम मसला मुझे गोटे स्पून दे देती दे सारापर लुण टी देदेबा दे आम कौन करवा भल भाव में घाटा मसला जमी आम बेसन सबुथ मिसी पार लुण दे आम कौन करवा भल भाव घाटा घाटी सारापर आम से जो मुग ग्राइंडिंग कर रखी थे खदड़िया कर आम कौन करवा ये मसला दे भल भाव लो मीडियम आम कौन करवा भल भाव भेजा भाजवा जेपरिक आमर सब मसला सहित से मिसी पूरा ड्राए हे देखूँ मोर पूरा भल भाव में भाजी होगला मुझे गोटे बाउल को बाहर कर देती टे ठंडा हाँपाई टे ठंडा हो सारापर आम कौन करवा जो चकड़ी रखी थे घोड़े पुणी आउ थे बाहर करके आम कौन करवा 15 मिनट रखी 15 मिनट पर आम आउ थे भल भाव में चकड़ा चकड़ी सारापर मुझे कौन कर छोट छोट बाउल बॉल माने कर सारा देखूँ मुझे सबूक एमती भाव में छोट छोट गोल कर रुटी भाई आप रुटी टी सान हम करदे कर सारापर आम कौन करवा से मसला पुर को आम से दबा मुझे आपन को देखा मोर ठंडा हो गला आम कौन करवा बेलना पटर आम टे रुटी पूरी बेला भाया टे बेलिया अटा देकी बेली सारापर से गोटे गोटे स्पून मुझे कौन करना दे देती आमर मुग माने मसला को दे सारापर आपड़ जमी माने मंडा जमी करुँच से टाइप्र करके आपड़ कौन करेंगे पूरा गोल करदे गोल कर सारापर देखूँ मोर सबूतक पूरा माने होगा हो सारापर मुझे कौन कर हाथ में टे प्रेस कर देती प्रेस करके आम कौन करवा काकरा जो हूँ हाथ में टे थापीदबा थापीदेला आमर कौन करवा उश्वास आम थापा जब बेसी मड़े थापे थापिले आम भांगीज। तो मुझे थापी थापी कौन करती आप सेमती कले हाथ में भी कले हम आपको देखा बेलना जो ये बाड़ी में आपड़ ये भाव में टी अल्प अल्प प्रेस करके आप करेंगे देखो मोर ये भाव में आउ गोटे कर देखा से भी गोटे स्पून दे देती आप जी आउ टे भी अधिक देले हम मसला पुर को देकी देखो मुझे भाव में मंडा गला भाया करदे करके पूरा मोर सबूतक मु करदेली कचौड़ी। तो आमर तेल गैस ऑन कर करे बसवा से तेल देदेबा तेल गरम हो सारा दे सारापर आम कौन करवा आमर मुग जाई कचौड़ी को आम ये देदेबा दे सारापर आप कौन करेंगे या लो फ्लेम रे आप भाजबे देखो मुझे गोटे पट साइड हो गला आ गोटे साइड को देखो मोर केते बढ़िया कास्ता होती भूली आपको मो हाथ में एमती आंगुठी साहाଯ୍य देखा केते बढ़िया होती क्रिस्पी बाहर क्रिस्पी होती भीतर बहुत टेस्टी होती आप भाव में करूँ केमी लगे मत कमेंट माध्यम जनातु। धन्यवाद।